स्पीकर को अपडेट करने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि जो मेरी ये बैटरी है ये बिल्कुल डैमेज है, ख़राब है, ठीक है। तो इसकी जगह हम दूसरी बैटरी लगाएंगे, ठीक है। ये सिंगल है, हम डबल बैटरी लगाएंगे, ठीक है। और ये इंटेक्स पता नहीं कौन सी कंपनी के स्पीकर हैं, इसकी जगह हम JBL के लगाएंगे और देखेंगे कि हमारा साउंड कितना बेटर आ रहा है और किस तरह का बेस उसमें क्रिएट हो रहा है, ठीक है। तो ये स्पीकर भी हम चेंज कर देंगे, ठीक है। इसकी जगह हम ये JBL के स्पीकर लगाएंगे। तो सबसे पहले मुझे क्या करना है, जो ये है बैटरी, इसके वायर को ये निकाल लेना है, ठीक है। देता हूँ, ठीक है। तो इस बैटरी को मैं साइड में रख देता हूँ। अब जो न्यू बैटरी है मैं आपको दिखाता हूँ। तो इसे मैं उसमें सोल्ड करूँगा अपनी न्यू बैटरी में, ठीक है। तो ये मेरी न्यू बैटरी है जो डबल है, ठीक है। ये बहुत ही हाई क्वालिटी की बैटरी है। जब ये बैटरी वगैरह फिक्स कर दूंगा तो मैं इस स्पीकर का साउंड चेक करके दिखाऊंगा और जो मैं ये स्पीकर JBL के लगाने वाला हूँ इनका भी साउंड चेक करके दिखाऊंगा और देखेंगे किसका बेटर है, ठीक है। तो जल्दी से मैं इसे सोल्ड कर लेता हूँ। तो सोल्ड किस तरीके से था, जो प्लस का था तो ये प्लेन है, ये माइनस है, इस साइड होगा, और ये प्लस का इस तरफ होगा। देख सकते हो आप, हाँ, डन। तो अब हम क्या करेंगे, जो हमारा मॉड्यूल था ये, पहले मैं आपको इस स्पीकर का साउंड चेक करके दिखा देता हूँ जो इसके साथ आया था। तो पहले एक बार देख लेता हूँ ये ठीक से कनेक्ट तो हुआ है, मैंने वायर उल्टे तो नहीं जोड़ दिए बाई चांस, अगर गलती से, मतलब जो मैंने आपको बताया वो तो ठीक ही है, पर एक बार चेक कर लेते हैं, ठीक है। अब इसे ऑन करते हैं, ये ऑन हो चुका है, ठीक है। ये आप देख सकते हो, ये ब्लू लाइट आपको दिख रही होगी, ठीक है। तो इसे ऑफ करता हूँ। अब मैं अपने स्पीकर हैं जो उसे कनेक्ट करता हूँ, ठीक है। हाँ, अब इसे ऑन करता हूँ मैं, और ये स्पीकर है मेरे, जो कि मेरे को तो इनका साउंड बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। आप सुन लेना, मैं इसे फ़ोन से कनेक्ट करके नहीं दिखा सकता क्योंकि मेरे पे एक ही फ़ोन है जिससे मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो आप सुन लेना। ठीक है, आप देख सकते हो किस तरीके से साउंड थोड़ी फटी फटी सी आ रही है, ये देखना। तो मेरे को इसका साउंड बिल्कुल पसंद नहीं है, ठीक है। तो इसलिए मैं इसमें नया स्पीकर लगाऊंगा। तो जल्दी से मैं इसकी सोल्डिंग को हटा के इसमें पे लगा लेता हूँ सोल्डिंग को, या फिर मैं आपको, तो मैं जल्दी से इसे हटा लेता हूँ। और ये बहुत ही लो वॉट के स्पीकर हैं और हाई क्वालिटी के भी नहीं है, ठीक है। रिमूव कर लेते हैं जल्दी से, सोल्डिंग डिसोल्ड कर लेते हैं, डन। डन, ठीक है। हमने डिसोल्ड कर लिया है ये दोनों स्पीकर को। ये दोनों स्पीकर को हम अपने दूसरे स्पीकर की जगह लगाएंगे, ठीक है। नहीं, इन दोनों को हम साइड में रखेंगे और अपने JBL वाले स्पीकर इसके अंदर लगाएंगे अपने मॉड्यूल में, ठीक है। तो इसे मैं साइड रखता हूँ। तो ये दो स्पीकर हैं जो, इसको मैं अब सोल्ड करूँगा। तो इसे मैं यहाँ रखता हूँ। तो मैं जूम कर लेता हूँ थोड़ा कैमरे को, डन। अब मैं सोल्ड करता हूँ। ये दोनों हमारे जाएगा एक स्पीकर में और वो दोनों जाएंगे एक स्पीकर में, ठीक है। तो जल्दी सोल्ड करते हैं हम। ठीक है, अब मैं इसे जल्दी से फिट करूँगा अपने सब चीज़ों को, ठीक है। ये डन हो चुका है, ये भी डन हो चुका है। तो एक बार मैं आपको साउंड चेक करा देता हूँ JBL के स्पीकर की, सिर्फ ऑन करके। बाद में मैं तो साउंड तो चेक कराऊंगा एंड में, ठीक है। आप जब मेरे पे, अब देखना,
बिल्कुल क्लियर साउंड आया। बेस क्या हाई आएगा मैं आपको बता नहीं सकता। अब बस वीडियो को देखते रहें और लाइक कर कमेंट कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को अगर नहीं किया अभी तक। ठीक है, मैं सॉल्व करता हूँ जल्दी से और जल्दी से फिट करता हूँ अपने बॉक्स में। ठीक है, तो बॉक्स में फिट करने के लिए सबसे पहले मुझे क्या करना Welcome to iNet. Always what's left.